एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ आप सभी के लिए साउंड्स ऑफ ई। हम अपने बच्चों को साउंड्स ऑफ ई कैसे सिखा सकते हैं। आई होप इट विल बी हेल्पफुल फॉर यू। सबसे पहले हम देखेंगे ई। ई को हम क्या बोलते हैं? ए। तो ई को हम ए का साउंड यूज़ करेंगे। ओके, देन हम अब स्टार्ट करते हैं कि हम इसे रीड कैसे करेंगे। बी एंड ई को हमने प्लस कर देना है, यानी कि ब्लेंड कर देना है। बी और ई, बे और न, बेन। तो ये बन गया बी ई एन, बेन। इसी तरह से डी और ई, डे, न, ये हो गया डी ई एन, डेन। और आगे हम कुछ और एग्जांपल्स देखते हैं, लाइक एन एंड ई, एन एंड ई, न, ट, नेट, एन ई टी, नेट। वी ई, वेट, वी ई टी, वेट। आर ई, रेड, आर ई डी, रेड। तो ये कुछ एग्जाम्पल्स थे जो मैंने आपको बताए। आई होप कि आपको ये अच्छा लगा हो। प्लीज़ इफ़ यू लाइक इट देन प्लीज़ लाइक इट एंड सब्सक्राइब इट।